वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज ये पार्सल आया है, इसके अंदर जुनू जी है, रोलैंड जुनू जी। तो आज इसको अनबॉक्सिंग करेंगे और इसको देखेंगे इसके अंदर क्या कंडीशन है। चलिए फ्रेंड्स, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। बहुत अच्छे से पैकिंग किया हुआ है ताकि डैमेज ना हो। इसको हटा देते हैं। ये कीबोर्ड का बैग है ओरिजिनल। देखिए फ्रेंड्स, ये है ओरिजिनल अडेप्टर जुनू जी का, ब्रांड न्यू पीस है। देखिए यूके पीस है। ये देखिए, ये इसका सीरियल नंबर है, मेड इन जापान है। इसका मदरबोर्ड भी मेड इन जापान है। और ये देखिए बिल्कुल फ्रेश कंडीशन, ब्रांड न्यू पीस, कोई दाग क्रैचेस कुछ भी नहीं है, एकदम ब्रांड न्यू अनटच पीस है। इसका सीरियल नंबर ये देखिए, जब ऑर्डर कीजिएगा तो यही सीरियल नंबर वाला मिलेगा आपको। ओके फ्रेंड्स, ठीक है, तो इसको ऑन करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सीरियल नंबर। चलिए इसको ऑन करते हैं। देखिए ये डिस्प्ले आधा आ रहा है, तो ये डिस्प्ले पुराना डिस्प्ले है, इसलिए ये दिक्कत है। इस शायद 1 घंटा आधा घंटा चलने के बाद ये आ जाएगा डिस्प्ले, लेकिन कोई गारंटी नहीं है डिस्प्ले का। बाकी बिल्कुल फ्रेश है। ये देखिए सब कुछ काम कर रहा है। ये देखिए बटन वगैरह सब कुछ काम कर रहा है। इसका सीरियल नंबर फिर से करते हैं। अगर इसको ऑर्डर करना है तो डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, व्हाट्सअप कीजिएगा। और प्राइस व्हाट्सअप में मैं बता दूंगा, क्योंकि प्राइस वीडियो में बता नहीं सकता है, क्योंकि प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है कस्टम ड्यूटी के हिसाब से। तो व्हाट्सअप कीजिएगा, पूरा डिटेल्स मिल जाएगा आपको। और ऑल ओवर इंडिया में कुरियर हो जाएगा, कैश ऑन डिलीवरी भी मिल जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी के लिए व्हाट्सअप कीजिएगा, वहीं पर मैं पूरा डिटेल्स दे दूंगा। चलिए फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही है। और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा नया अपडेट पाने के लिए। थैंक यू।